राम राम जी। मेरे बच्चे को हो गया कोल्ड, उसके लिए बना रही हूँ काढ़ा। इसमें डाला पैन में 1.5 कप पानी। उसके अंदर मैंने डाला है सौंफ, मोटी इलायची, अदरक, मलट्ठी और तुलसी के पत्ते। उसको बॉईल कर दिया। बाद में मैंने इसमें मुनक्का भी डाल दिया था, थोड़ा सा गर्म होता है ना। उधर हाफ ले जाएगा उसके अंदर कुछ छान कर, आधा कप देना बच्चे को। छान कर उसके अंदर हमने थोड़ी डाली है चीनी, ताकि मीठा हो जाए। थोड़ा बच्चा से पीते नहीं है। उसको मिक्स करके अपने दिया बच्चे को। 2 टाइम देना से कोल्ड बिल्कुल ठीक हो जाएगा।